नमस्कार दोस्तों, क्या आपको पता है धरती से दूर एक ऐसा खतरनाक ग्रह है जहां होती है हीरे की बारिश। हमारे सौर मंडल के 4 ऐसे ग्रह हैं जिन्हें गैस का दानव कहा जाता है, क्योंकि वहां मिट्टी पत्थर के बजाय अधिकतर गैसें मिलती हैं। इनका आकार बहुत ही विशाल है। वरुण, नेपच्यून भी इसी ग्रहों में से एक है। बाकी 3 ग्रह शनि और यूरेनस। वरुण तो धरती से सबसे ज्यादा दूर और खतरनाक भी है, क्योंकि वहां का तापमान 0 डिग्री से 200 डिग्री सेल्सियस के नीचे रहता है। इतने में इंसान बर्फ की तरह जमकर टूट सकता है। वरुण हमारे सौर मंडल का पहला ऐसा ग्रह था जिसके अस्तित्व की भविष्यवाणी उसे बिना देखे की गई। फिर उसे उसी आधार पर खोजा गया। यह तब हुआ जब अरुण की परिक्रमा में कुछ अजीब गड़बड़ी पाई, जिसका अर्थ केवल यही हो सकता है कि एक अज्ञात पड़ोसी ग्रह उस पर गुरुत्वाकर्षण का प्रभाव डाल रहा होगा। वरुण को पहली बार 23 दिसंबर 1846 को दूरबीन से देखा गया। इसका नाम नेपच्यून रख दिया गया। नेपच्यून प्राचीन रोमन धर्म के समुद्र के देवता थे। ठीक यही स्थान में भारत वरुण का देवता रहा है, इसीलिए इस ग्रह को हिंदी में वरुण कहा जाता है। रोमन धर्म में नेपच्यून देवता के हाथ में त्रिशूल होता था, इसीलिए वरुण का खगोल शास्त्रीय चिन्ह है। वरुण ग्रह पर जमी मीथेन गैस के बादल उड़ते रहते हैं। यहाँ हवाओं की रफ्तार सौर मंडल के किसी ग्रह के काफी ज्यादा है। यहाँ मीथेन गैस की सुपरसोनिक हवाओं को रोकने के लिए कुछ भी नहीं है, इसीलिए उनकी रफ्तार 1500 मील प्रति घंटे पहुंच सकती है। वरुण के वायुमंडल में संघनित कार्बन होने के कारण वहां हीरे की बारिश होती है। अगर इंसान कहीं इस जगह पर पहुंच जाए तो इन हीरों को बटोर नहीं पाएगा, क्योंकि अत्यधिक ठंड के कारण वो कहीं पर जम जाएगा। वीडियो अच्छा लगे तो हमारे वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कीजिए। चैनल अच्छा लगे तो सीके अमेजिंग फैक्ट